अनबॉक्सिंग कर रहे हैं हेयर ड्रायर। इसके बारे में मैं आपको पूरी डिटेल्स बताता हूँ। पहले मैं आपको इसको बॉक्स और इसका ओरिजिनल जो बॉक्स पे लिखा है वो भी दिखा देता हूँ। आप अच्छी तरह से देख लीजिए, ये क्लोजअप में मैं दिखा रहा हूँ और इसमें इसके पूरे किस टाइप से इसे यूज़ करना इसके बारे में पूरी डिटेल्स में जानकारी दी है बॉक्स पर, और मैनुअल में भी दी होगी। तो हम इसे ओपन करने के बाद